Assalamu alaikum everyone and welcome back to another episode of Daira Talk Show. We are here today with a very special guest, Mohsen Ejaz from Bait. Mohsen is the senior UX manager at Bait, and we also have Ahmad Tareen. He's a UX designer at Venture Dive. So Mohsen, let's start off with some quick introductions. Kya aap kaun ho? What's your story? Yeah. What type of introduction जो interviews में देते हैं वो वाला या ये भी बात ही तो my name is Muhammad Ahmed and I graduated from what's like tell me what's the most interesting part of your story. So like part of my story is typical in ways that I've most designers that I've actually seen start somewhere start from फोटोशॉप सीखा बचपन में एंड देन दे यू नो काइंड डेवलप इन टू डिज़ाइन सो काइंड सिमिलर टू दैट काइंड ऑफ अ स्टोरी बट इसके अलावा लाइक ये है कि व्हेन आई वेंट इन टू लम्स ना तो पहले तो सोचा था डबल ही कर लेंगे क्योंकि आई डिडंट हैव द नॉलेज टू टेक द राइट डिसीजन आई फाउंड आउट दैट द मार्केट इज नॉट वेरी गुड फॉर डबल ई पीपल सो आई वेंट इट टू सी एस I did a fairly good enough CS from there, लेकिन by the end of it I was introduced to HCI and HCI made me think that you know this is the right combination between analytical skills, technical skills as well as the design part that I'm actually passionate about and उसके बाद I didn't give it a second thought के यार ये मेरा career path बनेगा मैंने you know once I graduated. Although मेरे like पहले interview की भी एक थोड़ी funny story है so the position was actually for a BA जो के you know software houses के BA and I went in there and during the interview I was like I actually don't want to be a BA I want to be a UX person कहते हैं so the interviewer who was also my first boss for like the first 2 years of एंड उसने मुझे कहा कि अच्छा ठीक है सो लेट्स चेंज द इंटरव्यू टुवर्ड्स अ यूएक्स इंटरव्यू एंड उसमें आई यू नो आई सॉल्व्ड अ यूएक्स केस स्टडी वहीं पे एंड स्टफ लाइक दैट आई स्विच द पाथ मिड इंटरव्यू एंड आई गॉट हायर्ड एट दैट पोजीशन एंड दिस वाज इन 2018 अच्छा सो 2018 में आई थिंक डिज़ाइन की यूएक्स डिज़ाइन की थोड़ी सेंस आनी ना लोगों में शुरू हुई थी अभी इतना आया नहीं था लेकिन वी वर काइंड आई वुड से मॉडर्न डिज़ाइनर्स में वी वर द फर्स्ट बैच और शायद यू नो एक साल ऊपर कोई हो या नीचे हो ठीक है आई हैवंट सीन अ लॉट ऑफ पीपल who have bigger experiences, lengthier experiences and are in good in UX. There are a few, obviously. But वो कुछ brand places के थे या कुछ you know brand companies के थे. They weren't in at large नहीं थे. So we were kind of the first mass brand of designers to enter the job market. That's what I think. The generation. So ये वहाँ से start हुआ. I worked 2 years at that place, Smash Cloud जगह का नाम था and the good thing was that I never got into creating colorful design वहाँ पे. At 2 years I worked in black and white and wireframes and documentations. What do you call colorful design? Are you referring to high fidelity? High fidelity में I didn't fall into high fidelity. उसका so थोड़ी अनऑर्थोडॉक्स अप्रोच है बट उसका फ़ायदा मेरे हिसाब से ये हुआ कि यार इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर को ठीक तरीके से सेट कर पाना ना वो मुझे वहाँ से एक अच्छी ट्रेनिंग हुई सो समटाइम्स ना लाइक व्हेन यू आर डिज़ाइनिंग यू आर शिफ्टिंग प्रायोरिटीज़ मिड टास्क आप पहले काइंड आई ए सेट कर लेते हो एक स्ट्रक्चर सेट कर लेते हो मे बी यू क्रिएट अ वाईफ्रेम इफ द टास्क इज़ बिग इनफ बट देन देर इज़ ऑलवेज दिस थिंग कि यार हमें थोड़ी जल्दी होती है हाई फिडेलिटी रीच करने की ठीक है उसमें उसको प्यारा करने क्योंकि हमें होता है यार दिस इज समथिंग आई नीड टू प्रेजेंट और वो प्रेजेंटेशन मेरी जब तक प्यारी नहीं होगी ना उसके पीछे की डीप जो थॉट उसमें लगे वो नज़र नहीं आएगा ठीक है सो उसको प्यारा करने के चक्कर में ना हम थोड़ा जल्दी आई हैव सीन माई सेल्फ एंड मैनी पीपल स्ट्रगल इन देयर अर्ली कैरियर्स के यार kind of try to jump to visual design. So वहाँ पर यह फ़ायदा होता था वो visual design की टीम ही लेता थी
So I used to give end-to-end wireframes with edge cases, with all sorts of, you know, sare edge cases cover karne aur interactions cover karne and stuff. And the rest of it was taken care by the visual design team. So that made the UX part of it stronger than, you know, what we see people doing. आप मेरे हिसाब से आपकी पहली जॉब आपको जो सिखाती है दैट इज़ समथिंग दैट यू होल्ड ट्रू के क्योंकि वो आपके लिए वो ट्रूथ होता है और अगर आपकी पहली जॉब में आप इस तरह कुछ सीख रहे हो कि यार जो गलत है तो फिर ना सिर्फ आपको कभी ये पता लगेगा कि ये गलत है और आप आगे जाके भी डिफेंड करोगे यही सही है ठीक है तो दैट्स समथिंग व्हाट हैपेंस तो वही होता है ना कि आपको नहीं पता कि आपको क्या नहीं पता वो दो चीजें आपको फर्स्ट जॉब से ना मिले बाद में लर्न करना मुश्किल होता है पॉसिबल है बट इट्स डिफिकल्ट जो आपने सॉरी विजुअल डिज़ाइन की बात की थी डू यू नॉट फील के जो हम प्यारा करते हैं डिज़ाइन को टू प्रेजेंट इट इट्स लाइक लैक ऑफ नॉलेज ऑन डिज़ाइन फ्रॉम आवर बॉसेस मैनेजर्स पार्ट के क्योंकि उनको एक फिनिश्ड डिज़ाइन ही लगता है कि यार ये प्रेजेंटेबल है ये ठीक है तो वो वायर फ्रेम्स को समझ नहीं पाते सही इतना या देखें वी नीड टू अंडरस्टैंड के देर इज़ अ पर्सोना दैट वी आर केटरिंग टू ठीक है द बिजनेस ओनर वॉन्ट्स टू मेक डिसीजन अबाउट हिज बिजनेस दैट इज़ ट्रू थ्रू आउट द वर्ल्ड इवन ऊबर में स्टेक होल्डर मीटिंग्स में जो प्रेजेंटेशन होती है वो हाई फिडेलिटी डिज़ाइन भी होती है ठीक है सो यू कांट से यार हम तो पाकिस्तान में एक सर्टन प्रोसेस हम वायर फ्रेमिंग नहीं कर रहे यू नो वी नॉट आइटरेटिंग इनफ एंड स्टफ दिस इज़ हाउ इट विल बी द टॉप मैनेजमेंट विल अंडरस्टैंड इफ you show them a complete picture it is how things are so that is an important part of it yes hame like kinda ye hai ki industry mein shayad itne mid level to high level design leadership nahi hai jo ki design feedback de sake bilkul aise jiski wajah se hum ye shayad galti karte hain ki hum you know we try to jump to jump the gun yep high definitely quality. You jumped from a UX designer to a UX researcher and then you jumped back to UX design. Yeah, so main thought process batata hu uska. The thought process was ki I worked in a services industry ki company for around 2 years and I thought I had you know enough skill learned from there in terms of interaction design and wireframing and all sorts of stuff jo ke you know junior level ko ek ragda chahiye hota hai multiple projects pe kaam karna and stuff for deadlines and all sorts of stuff uske baad the problem I was having there ke services mein generally it is very difficult to understand ke yaar this is what I made uska bana kya you ship a product did it work did it not work did you know you don't know live yeah. you work in you what were the wrong decisions that you made in that jo apne deadline ki wajah se ya stakeholder feedback ki wajah se ya kisi aur wajah se kiye and it didn't work out wo live bhi gayi ki nahi you don't never get to know that थोड़ा ऑब्वियसली एक परफेक्शनिज्म होता है कि यार हमें यू नो प्रोसेस पड़ा होता है हर जगह पे आईडीओ का प्रोसेस है फलाना प्रोसेस है डिज़ाइनर गूगल का प्रोसेस है एंड वो फॉलो करने की थी सो आई वांटेड टू चेक डिफरेंट बॉक्सेस एट दैट पॉइंट सेंटर ऑफ द पाइपलाइन तो मेरा काइंडा हो गया था बट लाइक द स्टार्ट एंड एंड ऑफ द पाइपलाइन विच इज़ स्टार्ट्स फ्रॉम रिसर्च एंड एंड्स एट सम सॉर्ट ऑफ टेस्टिंग that was missing so which is why I kind of you know made the shift to UX research and it was a pure research driven role at Cheetah Cheetah used to be like very you know it was still sizable at that point I think ab thodi itni sizable nahi hai recently there have been layoffs maybe but ये था विच इज़ वाई यू नो आई वॉन्टेड टू चेक दैट बॉक्स एंड वो एक लोकल मार्केट थी लोकल सिनेरियो में एक ई कॉमर्स ऐप है सो एंड ई कॉमर्स एप्लीकेशन पे इट्स आपको पर्सोना बहुत ज़्यादा मैटर करता है कंपेयर टू यू नो इट्स अ वेरी डाइवर्स पर्सोना इट्स अ वेरी डाइवर्स पर्सोना तो वैसे आफ्टर वर्किंग इन चीते डिड यू बिकम अ
a cheetah? I was pehle se cheetah. And that is where we'll end the podcast. This is a mic drop moment. This is it's all downhill from now. Yeah. Nice. So story hai. Uske baad I joined Bait. So चीते के बारे में मेरा एक सवाल था. सो यू मेड अप योर माइंड कि जी अब मैंने यूएक्स रिसर्च में जाना है, टिक दैट बॉक्स डन. जब आप कंपनी आपके सामने आई, जॉब रोल आपके सामने आया, व्हाट वर अ कपल ऑफ इम्पोर्टेंट की पॉइंट्स दैट यू लुक्ड एट कि जी कंपनी का साइज कैसा है, कोई लीडरशिप है उधर, इज देयर एनीवन आई कैन लर्न फ्रॉम, लाइक व्हाट वाज योर थॉट प्रोसेस बिहाइंड अप्लाइंग. सो द थिंग इज़ कि यार यूएक्स रिसर्च के आप आज निकालो, यू नो, जॉब रोल्स आपको कितने मिल जाएंगे? आपको मार्केट में मिलते नहीं है, लाइक इस मार्केट में तो बहुत कम है. ठीक है, सो सीइंग अ यूएक्स रिसर्च रोल, अ स्पेसिफिक यूएक्स रिसर्चर रोल, एंड सीइंग द यू नो द डिस्क्रिप्शन इट हैड, एंड देन आई हैड लाइक two very long conversations with Fiza, who was the head of product there, and she understood design really well because she was from a design background. So we had like 1 hour 45 minute calls and sessions on, you know, before hiring. So we had two calls of around like 1 hour or so, and you know, where we discussed processes and whatnot. जब वो उस तरह का इंटरव्यू, आई थिंक दैट वॉज द मोस्ट अनफॉर्मल इनफॉर्मल काइंड ऑफ इंटरव्यूज दैट आई गेव. So that clicked basically. Okay, you know, they I'm going with to work with someone who has a vision. Mm-hmm. And honestly, that is the best thing that matters the most. बाकी चीज़ें आप बर्दाश्त कर जाते हो kind of, you know, as long as there is hope. Okay, यार ठीक है, what we are working on is an impactful thing. बिल्कुल. And what we, you know, the person that I'm working with has a vision. In Pakistan, जहाँ पे a lot of your seniors by seniors I mean leads, managers, everybody, a part of their brain is focused on ki maine bahar jana hai. Ab if you mix that with building a strong product vision, to you can't have that, you can't have both at the same time. It's not like I can build something here that I believe in and in the back of mind mere mein hai ki yaar main saal baad nikal jana hai. Both of those things don't add up. तो एक एस्पेक्ट है कि इंडस्ट्री में यू डोंट हैव सीनियर्स हु आर विलिंग टू पुट इन दैट विजन. फिर दूसरा एस्पेक्ट ये भी है कि द जूनियर्स हु वांट टू लर्न, दे डोंट हैव एक्सेस टू सीनियर्स. तो व्हाट डू वी डू अबाउट दिस प्रॉब्लम? डू वी जस्ट टेल पीपल कि यार पाकिस्तान में रहो, चिल करो? इज दैट द सॉल्यूशन? नहीं, आई थिंक इट इज एनीवनस राइट टू मेक द राइट चॉइस फॉर देम. ठीक है, अनफॉर्चुनेटली इस साल लोगों को सॉरी रियलाइजेशन ज़्यादा हुई हैं, बट अनफॉर्चुनेटली थिंग्स हैव गॉन साउथ इन द कंट्री. यू नो, अगर आप फॉर एग्जाम्पल एक अपने प्रोफेशनल कैरियर में, लेट्स से यू नो यू आर, अगर मैं 2018 की एक पिक्चर पे पेंट करूँ ना, हमें एक बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री बूम होती नज़र आ रही थी. हम वी वर थिंकिंग यार ठीक है, ये 3-4-8-10 प्रोडक्ट्स कंपनीज हैं, ये एक सर्टन पॉइंट पे जाके यू नो देल बी बिगर कंपनीज, वील बी काइंड ऑफ कंपीटिंग इफ़ नॉट विद इंडिया देन जनरली रीजन में, मिडल ईस्टर्न और बाकी साउथ एशियन कंट्रीज में थोड़ा सा कम्पीट करेंगे स्टफ. दैट इन द लास्ट 2 years हैजंट हैपेंड. To be honest, because of all the economic things or Ukraine war and the things beyond even our control, you know, even the entire world is going through a recession and all sorts of stuff. So isme agar koi apne, you know, we have a, most of our decisions are not just professional decisions, so there's personal reasons to a lot of decisions as well. Kisi ki family hai, someone is, you know, thinking of ki yaar main apne bacche bahar settle karna and stuff like that, purely valid reasons for them. तो ऐसा करना नहीं चाहिए. द थिंक द प्रॉब्लम दैट आई एक्चुअली सी इज इन द पाकिस्तानी वर्कस्पेस कल्चर दैट वी डू नॉट पुट ऑनेस्ट वर्क ऑन द टेबल मोस्टली. सो देर द मेजॉरिटी ऑफ पीपल मे बी इफ नॉट द मेजॉरिटी अराउंड 60% ऑफ द पीपल आर देयर फॉर द मंथली पे चेक दैट दे गेट. वो ड्राइव, वो डेडिकेशन एटलीस्ट अपने साथ सो उनकी नहीं है. यू नो, इट इज़ फाइन टू हैव अ सेल्फिश गोल एट योर जॉब. योर सेल्फिश गोल फॉर एग्जांपल इफ यू आर अ डिजाइनर शुड बी के व्हाट डू आई टेक आउट ऑफ दिस जॉब व्हेन आई लीव, राइट? एंड इफ यू अलाइन दैट गोल विद व्हाट यू, नो मैटर हाउ लॉन्ग द पीरियड इज,
आपको ये सेट व्हेन यू कम इनटू अ कंपनी यू शुड हैव एन आइडिया कि यार यहाँ से मैं निकलूँगा तब जब जब मेरे पास ये होगा फॉर एग्जांपल एंड इफ़ यू कीप दैट इन माइंड तो वो कंपनी गोल्स और आपकी अपनी एफर्ट वो अलाइन हो जाती है. इफ़ यू आर समवन हुज विलिंग टू मेक एन इम्पैक्ट तो आप चाहे एक महीने के प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हो या आप यू नो एक लंबे रोल में काम कर रहे हो यू विल पुट इन द एफर्ट. सो इट्स मोर ऑफ अ एथिकल प्रॉब्लम देन अ इंडस्ट्री प्रॉब्लम इन माई ओपिनियन. आई थिंक इन द सेम वे कि जब आप एक जॉब के लिए अप्लाई करते हैं एक कंपनी को देखते हैं कंपनी आपको गेज करके इंटरव्यू में ऑफर फेंक देते हैं कि यार दिस स्पेसिफिक अहमद कैन ऐड अ लॉट ऑफ वैल्यू टू वेंचर टाइप. बट द थिंग दैट पीपल डोंट लुक एट इज व्हाट वैल्यू कैन द कंपनी प्रोवाइड टू मी. और काफ़ी लोग आई थिंक दिस इज वाई लाइक जनरली आप लिंक्डइन पे जाएंगे तो देयर इज अ लॉट ऑफ पीपल जो तीन तीन छः छः महीने आठ आठ महीने काम करके किसी और कंपनी में चले गए क्योंकि कंपनी के गोल्स तो मीट हो रहे हैं लेकिन उनके पर्सनल लेवल पे वो शायद इम्पैक्ट नहीं आ रहा. इम्पैक्ट नहीं आ रहा बिल्कुल ऐसे ही. तो वो आई थिंक आई डोंट नो इसके पीछे वजह क्या है. इज इट लाइक कंपनी इज नॉट एस्टैब्लिशिंग व्हाई दे देयर फॉर देयर एम्प्लॉइज. इज इट जस्ट जनरल अनअवेयरनेस. बट आई थिंक दिस इज समथिंग दैट नीड्स टू बी एड्रेस्ड वन वे और अनदर. सो टू ऐड टू मोजम्स पॉइंट इफ यू थिंक अबाउट इट प्योरली फ्रॉम अ फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव मतलब आई एम गेटिंग अ पेचेक एंड दैट्स इट तो फिर इट्स इजी टू स्विच आफ्टर सिक्स मंथ्स बिकॉज यू आर गेटिंग अ पे बम्प पे अच्छी मिल रही है काम वही करना. हाँ काम वही करना है. बट इफ यू अलाइन योर सेल्फ इन अ वे कि यार नहीं आई जॉइन दिस कंपनी these are problems that exist in here these are problems that I can solve I will leave when I've solved this problem taki I know ki when I leave I can say ki yaar you before I came we had this now it's this and usko time bound bhi karna zaruri hota hai so aapki ek general bardasht ka level hota hai exactly honestly there is a certain point after which you will be like I cannot bring change here. Right, and when you feel you cannot bring change here, it immediately starts showing up in the quality of work that you produce. Exactly. Honestly, like mere, main bhi like abhi ek early manager hu. Theek hai, I'm not someone who's experienced in managing, but I see stuff is tarah ke yaar, you know, when you don't target your team members' innate motivations, the quality varies. It falls. Yeah. So like a big part of any manager is to give hope kind of. You have to instill that hope even if you know you're personally struggling in your role maybe but you have to instill hope in the team to make sure that you know that and you have to safeguard their kya kehte hain emotions their challenges you know their safeguard their efforts as well. So uski jo representation hai wo aap pe hoti hai. That is the trickiest part of management to be honest. This is the exact reason ki main managerial roles se bhagta hu. Like simple si baat hai na yaar abhi aap apna career chala rahe the aapke under let's say do char log aa jate hain theek hai. Ab aapke zehen mein un char logon ki career trajectory at least for the time period that they serve under you वो है बिल्कुल ठीक है. यू वॉन्ट बी डूइंग जस्टिस अगर आप उनको उनसे अंडर डिलीवर कराओ चैलेंज ना करो या उनको चैलेंज ना करो या दे डोंट फाइंड एनीथिंग वर्थ वाइल टेकिंग अवे फ्रॉम वेन यू नो वेन दे लीव योर कंपनी बिल्कुल तो दे शुड हैव समथिंग वर्थ वाइल अंडर योर टेन्योर 100% सो दैट्स द बिगेस्ट. बट आई फील लाइक इस चीज में जैसे आप कह रहे हैं कि यू आर एन अर्ली मैनेजर राइट तो इसका मतलब है कि यू विल हैव लाइक पोटेंशियली फ्रेश ग्रेड्स और पीपल दैट आर इन द फर्स्ट ईयर ऑल्सो देख रहे हैं आई फील लाइक वो बड़े मोटिवेटेड होते हैं टू लाइक पुट इन देयर 150% नहीं अल्हम्दुलिल्लाह लाइक आई हैव अ वेरी मोटिवेटेड टीम एंड सो वी आई थिंक देयर टू पीपल अंडर मी राइट नाउ ठीक स्मॉल टीम और आई एक्चुअली हायर्ड दिस पर्सन यू नो हु हायर्ड वेरी रिसेंटली बेस्ड ऑफ हिज पर्सनल मोटिवेशन एंड नॉट ऑन एक्सपीरियंस बिकॉज आई वॉन्टेड अ सेल्फ मोटिवेटेड पर्सन क्योंकि बाकी सारा आप सिखा सकते हैं बिल्कुल आप मोटिवेशन सिखा नहीं सकते सो या बाकी आई थिंक आई थॉट यू नो वील बी एबल टू फिगर इट आउट वील हैव अ लर्निंग कर्व बट दैट कर्व विल बी अचीव्ड
तो या मोटिवेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट इन दैट, और आपको और वही उनकी मोटिवेशन आपके लिए एक वो बूस्टिंग फैक्टर बनता है, बूस्टिंग फैक्टर भी बनता है। और आई थिंक जनरली आप जब एक काम देते हो किसी को, अब आई एम नॉट अ मैनेजर बट दिस इज हाउ आई हैव सीन थिंग्स हैपन जनरली, इट्स के व्हेन यू गेट दैट डिलीवरेबल इन और आप देखते हो एंड यू लुक एट द क्वालिटी ऑफ वर्क, इट काइंड ऑफ गिव्स यू ए पैट ऑन द बैक के यार मुझे लगता है मैं ठीक चल रहा हूँ, मेरी टीम ठीक चल रही है, आई एम गिविंग देम द नेसेसरी टूल्स एंड यूटेंसिल्स टू यू नो डू वेल। तो वो भी एक बड़ा आई फील लाइक इट्स ए वेरी इन्फिनिट लूप दैट स्टार्ट्स अप, कि आप बूस्ट करते हो टीम को, टीम काम अच्छा डिलीवर करती है, आप ही खुश हो भी खुश। आई डोंट थिंक पर्सनली मैंने इतनी यूएक्स एडवोकेसी पहले की हुई है जितना अब मैं करता हूँ विद इन एंड विदाउट द ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, बिकॉज इट एड्स एडेड यू नो मोटिवेशन फॉर मी टू एडवोकेट कि यार नहीं दिस इज़ व्हाट वी आर प्रोड्यूसिंग एंड दिस नीड्स टू बी हाईलाइटेड अक्रॉस रैंक्स। बिल्कुल ऐसे, सो या अच्छा वैसे ऑन अकाउंट ऑफ आई गेस मैनेजिंग और मेंटरिंग, इस वक्त आई मीन देयर इज अ लॉट ऑफ पीपल पुटिंग इन अ लॉट ऑफ एफर्ट बट रिगार्डलेस अभी भी मार्केट में जो यूएक्स की डिज़ाइन की इन एनी सेंस ऑफ द वर्ड जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत कमज़ोर है। बिल्कुल, हाउ डू मेक दैट स्ट्रॉन्गर, कि एक तो है कि फ्रॉम एन इंडिविजुअल स्टैंड पॉइंट व्हाट यू कैन डू इन योर ऑर्गेनाइजेशन, एक इन अ मोर होलिस्टिक सेंस भी है कि हाउ डू वी फिल दैट गैप, इट्स अ ह्यूज गैप बाय द वे। यार देखो ऑनेस्टली अगेन इट कम्स बैक टू द पॉइंट जब हम विजुअल उसकी बात कर रहे थे विजुअल डिज़ाइन की, कि यार वाई डू वी नीड टू शो विजुअल डिज़ाइन टू स्टेक होल्डर्स बिकॉज दे ओनली सी अ फिनिश प्रोडक्ट, उसको फिर उनको दे अंडरस्टैंड ओ दिस इज़ व्हाट आई कैन बिल्ड इन माई प्रोडक्ट एंड इट विल ब्रिंग मी मनी, राइट? यू नीड टू अंडरस्टैंड द पर्सोनाज ऑफ पीपल यू वॉन्ट टू इंस्टिल द वैल्यूज इन, ठीक है? आप तो UX में बिलीव करते हो क्योंकि आप एक मोटिवेटेड पर्सन हो अबाउट UX, यू बिलीव इन द कॉज ऑफ इट, बट हाउ डू यू मेक अनदर पर्सन बिलीव इज बाय अलाइनिंग हिज वैल्यूज विद योर्स। यू नीड टू टेल के यार फॉर एग्जाम्पल यू नीड टू टेल के यार मुझे 2-3 आइट्रेशन अगर डिज़ाइन में लग रही हैं तो इसका मतलब तुम्हारे टेक्नोलॉजी टीम जो है वो एक आइट्रेशन में काम निकाल देंगी विच विल सेव योर डेवलपमेंट कॉस्ट इन द लेटर रन। So you start a conversation in a tone that the other person understands, and that's true with anything. Same goes to UX. That's a pretty valid point. इसमें one thing that I've seen people struggle is या तो वो जब devs के साथ communication आती है उसमें struggle करते हैं या जब stakeholder के साथ आती है। बिल्कुल ऐसे कि a stake I can't expect a stakeholder to understand जो UX की terminologies हैं। बिल्कुल ऐसे। For him he talks business. He talks business. Business is all he knows and that's what he's good at. So for me to communicate to him, I need to talk his language. Yeah, you need to tell why having a good, you know, why you're solving the usability issues that are in the current product, and how it will improve your conversion rate by a certain percentage, for example, which again translates into money. और यू नो यू वॉन्ट टू से कि यार नहीं हमारी वेबसाइट बहुत पुरानी लग रही है, हम इसको रीब्रांड करना है, हम इसमें ये चीज़ें चार डालते हैं एंड दिस इज़ हाउ टू लुक एंड इट विल अट्रैक्ट अ न्यू ऑडियंस दैट वी आरंट रीचिंग आउट टू राइट नाउ और इट विल ब्रिंग अ सर्टन चेंज बिकॉज यू हैव टू अगेन UX इज ऑल अबाउट डिफेंडिंग टू बी ऑनेस्ट। डिवेलपर्स का काम आसान होता है, यू नो यू आस्क देम टू मेक समथिंग दे विल मेक इट बिकॉज दैट्स व्हाट दे आर बेस्ट एट डूइंग, राइट? एंड टू बी ऑनेस्ट कई दफ़ा मुझे डिवेलपर्स से बहुत अच्छे UX ओपिनियंस मिलने को देखने को मिलते हैं। आई हैवंट सीन एनी अदर डिपार्टमेंट गिव दैट गुड UX ओपिनियंस देन डिवेलपर्स देमसेल्व्स, बट the culture is that in most companies that I've been at, developers are not very vocal in their work. So they're saying, okay, yaar, it's not they sometimes say, okay, you know, it's not part of my job to implement something. I think उनको conversation का part भी नहीं हम बनाते हैं, हम सिर्फ तब बनाते हैं जब एक feature बन गया है, हम कहते हैं यार effort बता दो कि कितने घंटे लगेंगे, कितना मुश्किल है ये, या जब हम इनिशियल आइडिएशन करते हैं को इज दिस पॉसिबल, कैन वी लाइक क्रिएट अ CV पासर फॉर दिस, कैन वी डू दिस, कैन वी डू दिस, बस। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है क्योंकि आई हैव आल्सो फेल्ट द सेम वे कि डेवलपर्स डू गिव यू वेरी इंटरेस्टिंग फीडबैक समटाइम्स, वो बहुत हम लोगों को ना बहुत एक आदत होती है कि हम वी ट्राई टू फाइंड अ UX सॉल्यूशन फॉर एवरीथिंग, ठीक है?
नॉट एवरी थिंग नीड्स UX सोल्यूशन. आप लाइक जर्नली हम पढ़ते हैं ना वो कम्प्लेक्स प्रॉब्लम्स और उनके सॉल्विंग के तरीके एंड स्टफ, ब्रेनस्टॉर्मिंग और ये सारी प्रैक्टिसेस एग्जिस्ट इसलिए करती हैं कि यू हैव ऑल सॉर्ट ऑफ स्टेक होल्डर्स एंड दे पुट पिच एंड देयर ओपिनियंस. बिल्कुल ऐसे वी यू नो मोस्ट डिजाइनर्स दैट आई हैव मेट विद दे आर पैशनेट पीपल. और हम ना इतने पैशनेट हैं कि हम अपने काम के अलावा ना हमें ज़्यादा नज़र नहीं आता. सो वी हैव वी फॉल इन लव विद आर प्रोडक्ट्स वेरी इजीली कंपेयर टू अदर पीपल बिकॉज देयर इज क्रिएटिव थॉट इन इट ना. और वो एक आपकी बनी हुई चीज़ है ना, तो उसके साथ वैसे ही आपका थोड़ा इमोशनल लेवल थोड़ा ज़्यादा, वो इमोशनल लेवल ज़्यादा होता है काइंड ऑफ. बट समटाइम्स हम एक कम्प्लेक्स यूएक्स के साथ एक सिंपल प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होते हैं जो कि यू नो एक ड्रॉप डाउन से या किसी एक छोटे से एलिमेंट से सॉल्व हो सकती है. डेवलपर्स आर गुड टू डू दैट बिकॉज दे विल फाइंड द शॉर्टेस्ट पाथ टू सॉल्व अ प्रॉब्लम. वी लूज द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हैविंग द शॉर्टेस्ट पाथ टू सॉल्व द प्रॉब्लम. वो एक कोट है उसका, आई थिंक बिल गेट्स का था या पता नहीं किसका था, आई डोंट रिमेंबर द गाय, बट ही सेड दैट इफ आई हैव टू हायर समवन आई विल हायर लेजीएस्ट पीपल बिकॉज दे नो हाउ टू वर्क अराउंड स्टफ एंड दे विल फाइंड द शॉर्टेस्ट सॉल्यूशन टू इट टू अ प्रॉब्लम. अच्छा डेव्स के केस में ना वन थिंग आई हैव नोटिस कि दे आर वेरी गुड एट लॉजिक बिल्डिंग. Yeah. As UX designers, we sometimes in the pursuit of building the right experience, हम logic को इतनी खिचड़ी मचा देते हैं कि it just doesn't even make sense. It's self-contradictory. Yeah, वो shifting priorities वाली बात है ना, वो high fidelity में हमने जाना होता है ज़रा ज़्यादा जल्दी, तो हम baseline architecture को build नहीं करते. UX is about setting the right hierarchy. Mm-hmm. The most important skill ना is setting the right hierarchy of steps, elements, text, etc. Yeah. True. If in black and white, mujhe, you know, you give me the right hierarchy, the visual thing will be get it. I think every designer who works at Motive would be able to do that. Motive is all black and white with some blue. All black and white. I have never used so much black and white in my color as much as I've used in Motive. It's like. मुझे लगता है कि आपने बड़ा interesting एक point raise किया है. जब आप अपने career के start में होते हो ना, this is personal. I don't know if you guys will agree or not. लेकिन I felt like high fidelity design करते हुए आपको बहुत time लगता है. हाँ बहुत टाइम लगता है. एंड एज यू प्रोग्रेस थ्रू योर करियर यू रियलाइज कि अगर मैंने फाउंडेशन सेट किए ना प्रॉपर, आई ए ठीक है मेरा, मेरे वायर फ्रेम्स अच्छे हैं, मेरा कॉन्सेप्ट मेरा लॉजिक ठीक है, तो हाई फिडेलिटी डज नॉट टेक टू मच टाइम एट ऑल. वो हम उसके ना वो बटन्स की इंटरेक्शंस और उनकी हवर स्टेट्स और इन चीज़ों में बहुत टाइम लगाते हैं. वो तो उसको उसको प्रोटोटाइपिंग पे हम ले जाते हैं ना कि यार अब हमें थोड़ा सा थोड़ा एक्सेप्शनल करना है, थोड़ा यूनिक करना है, तो वी कैन डेल्व इनटू द इंटरेक्शन पार्ट्स. लेकिन जनरली आई फील लाइक दैट्स वन थिंग एटलीस्ट जो मैंने देखा है कि एज यू डेल्व इनटू यूएक्स एज यू अंडरस्टैंड द करियर द जॉब रोल यू फाइनली अंडरस्टैंड कि यार हाई फिडेलिटी सीम्स लाइक अ लॉट बट उसके प्री वर्क ही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है. उसका प्री वर्क सबसे इंपॉर्टेंट है विच इज समथिंग जो कि यू नो आई डोंट सी दिस प्रैक्टिस ऑफन के यू एक्स डिजाइनर लेदर और विजुअल डिजाइनर लेदर. I think I'm lucky I had that because that helped me detach from the visual design part. Yep. वो डिटैचमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होती है. अब फॉर एग्जाम्पल आई हैव इवन yesterday I was working on a design जिसका अब इस टाइम पर मैं एक prototyping स्टेज पर और एक interaction स्टेज पर था क्योंकि it was for a meeting. ठीक है. एंड वैन वी मेक डिज़ाइन फॉर मीटिंग्स वर्सेज वैन वी मेक डैट फॉर डेवलपमेंट, उसमें एक यू नो काफ़ी फर्क है, काफ़ी फर्क होता है, परफेक्ट होना चाहिए राइट मीटिंग के लिए, वो उसमें काफ़ी फर्क होता है. सो आई स्पेंट अ लॉट ऑफ टाइम ऑन जस्ट अ लैंडिंग पेज और उसके लोडिंग की इंटरेक्शन पे, यू नो समथिंग दैट आई डोंट डू वेरी ऑफन. तो हाँ वो डिटैचमेंट बहुत ज़रूरी है. बट यंगर पीपल फेल एट डूइंग इज के यार हम आई कैंडी डिज़ाइन बनाने में इतने लगे हुए हैं कि हम कोई मुश्किल यूज केस उठा के सॉल्व नहीं कर रहे हैं. बिल्कुल ऐसे ही. आई थिंक ये वही अहमद वाला पॉइंट है कि यूएक्स की अवेयरनेस ही इतनी नहीं है. अब जनरली जब आप इंटरव्यूज़ के लिए भी जाते हैं तो वो यूएक्स और यूआई की डिफरेंस में ही काफ़ी टाइम गुजर जाता है. एंड आई फील लाइक इट्स
it's like a definition of any other word. Matlab, yeah. For me to tell you what UX is, it'll be that dictionary definition. And you'll be like, achha, theek hai. Lekin when you get into the work to differentiate them, wo kaafi different hota. Kaafi different. Main hamesha yehi sochta hoon ki like theoretical or implementation mein zameen aasman ka farak hai. And implementation wise, I don't like the question ke UX and UI mein kya farak hai. That is a dumb layman question. True. Ke yaar UX aur UI mein farak hai. Very true. It is the experience. ठीक है आप योर विजुअल इज पार्ट ऑफ द एक्सपीरियंस आई वॉन्ट टू से दैट आउट लाउड फॉर एवरी वन आउट देयर इट इज द पार्ट ऑफ द एक्सपीरियंस इज नो डिफरेंस बिटवीन यू एक्स एंड यू आई इट्स जस्ट अ डिफरेंट स्टेप इन द सेम प्रोसेस दैट्स इट UX उसकी फाउंडेशन आ जाती है UI उसका एंड रिजल्ट है बेसिकली फर्क ही नहीं है इट्स एक एक पाइपलाइन के अंदर एंड का वो बाद में वो है शुरू में एक सेट ऑफ इंफॉर्मेशन आर्किटेक्चर एंड स्टफ सो द थिंग दैट रियली पुट्स मी ऑफ द मोस्ट इज व्हेन आई सी hiring for UI UX designer. Yeah. It's like, no, you're not. You are not hiring for a UI UX designer. यार अहमद वो कर रहे होते हैं यार क्या होगा? It's like, no. उन्हें सबसे पहला सवाल इंटरव्यू में क्या होगा उनका? What is the difference between UX and UI? UX and UI. So yep. that is what mostly product managers ask. I haven't seen a good designer ask this question. I have. I remember मैं पता नहीं बहुत दो साल हो गए इस बात के शायद उससे भी ज़्यादा as applying at some place and the guy was just asking me all these basic questions. Yeah, UI UX में क्या difference होता है? अच्छा आपका प्रोसेस क्या है अब आई डोंट नो हाउ टू आंसर दिस क्वेश्चन या दैट इज आई डोंट हैव अ प्रोसेस मेरे सामने आप प्रॉब्लम लेके आओ उसकी बेस में अपना प्रोसेस 100% सेट करूंगा इफ यू गिव मी अ प्रॉब्लम दैट सो इजी अब मैं उस पर रिसर्च नहीं करने वाला अच्छा ये जो आपका प्रोसेस क्या है ना इसको जवाब हर कोई जाके 5 days डिजाइन और वो कहते थे यार ये आइडिएट करूंगा फिर मैं ये करूँगा प्रोटोटाइप करूंगा टेस्टिंग करूंगा यार दैट इज too realist, too like perfect. Even Google doesn't follow that. Nobody does. और वो हर context में apply नहीं होता. That is one thing that you'll say you can do. For example, I want to make something बहुत एक brand new feature मैंने launch करना है. ठीक है. एक बिल्कुल एक नई direction में experiment कर रहा हूँ. उसमें I'll follow that thing. या मैं 5 days की एक workshop लगा के देख लूँगी मेरा experiment चला है कि नहीं चला है ताकि मेरी cost जो है वो 5 days की लगे पूरे मेरी डिज़ाइन स्प्रिंट की ना लगे ये ना पूरे महीने की कॉस्ट ना लगे मुझे कि मैं उसके इंटरेक्शन डिज़ाइन में बैठा लगा हूँ और वो आइडिया वैलिडेट नहीं हुआ सो दैट इज़ एन आइडिया वैलिडेशन का प्रोसेस राइट इट विल नॉट वर्क इन प्रोडक्ट्स जो कि एस्टेब्लिश प्रोडक्ट्स हैं इट विल नॉट वर्क जहाँ पे देर इज़ अ कॉन्टेक्स्ट यू नो अननोन आपके कई दफ़ा हम लोग ये कहते हैं यार ना मैं ये प्रोसेस फॉलो करूँगा जब आपको खुद एज अ डिज़ाइनर कॉन्टेक्स्ट की नॉलेज नहीं होती अब क्या ही कर लोगे आप ठीक है तो यू आप कहते हैं यार सही है मैं आई जॉइन दिस न्यू कंपनी एंड आई अप्लाई ऑल सॉर्ट्स ऑफ थिंग्स दैट आई हैव रेड इन बुक्स एंड इट विल मैजिकली वर्क आउट दैट विल नॉट हैपन यू नीड टू अंडरस्टैंड वाई द बिजनेस दैट यूर आई यूज द वर्क बिजनेस नाउ नॉट प्रोडक्ट वाई द बिजनेस इटसेल्फ इज रनिंग यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट एंड टेलर टू दैट विद इन योर आउटपुट आई हैव सीन प्रोडक्ट्स या बिजनेसेस जिन्होंने दैट हायर्ड समबडी एंड हु वाज लाइक यार आई एम गोना कंट्रोल सी कंट्रोल वी ऑल द थियोरेटिकल नॉलेज आई नो एंड दे आई मीन दे फेल ऑन देयर फेस नॉट टू नेम देम ऑब्वियसली बट इट्स लाइक आई हैव सीन प्रोडक्ट्स फॉल फ्रॉम अ वेरी स्ट्रेटेजिक स्टैंड पॉइंट इट्स लाइक यार देयर इज नो कमिंग बैक फॉर यू नाउ या इसी तरह एक सिंपल सी एग्जांपल है यू माइट हैव सीन वेल डिजाइंड अच्छी UI वाले काइंड ऑफ प्रोडक्ट्स जो कि मार्केट में सर्वाइव नहीं किए या राइट देयर इज टन्स ऑफ प्रोडक्ट्स लाइक दैट सो एनी डिजाइनर हु थिंक्स डिजाइन इज द ओनली सॉल्यूशन इट्स नॉट द ओनली सॉल्यूशन इट इज अ पार्ट ऑफ द सॉल्यूशन बट द सॉल्यूशन हैज टू बी वेयर यू एक्चुअली अंडरस्टैंड कि यार मेरे यूजर्स की नीड क्या है या कस्टमर्स की नीड क्या है interchangeably use कर सकते हैं अच्छा वैसे one thing that I always suggest to people क्योंकि it's अभी तक what we've talked about is also theoretical in one sense of the word कि try whiteboarding exercises it sounds dumb but अगर आपको whiteboarding की समझ में आ जाए ना तो you start to get a feel कि अच्छा यार मैंने use cases को किस तरह solve करना है जो I remember I was doing this interview once और उसमें ना we gave them a challenge बहुत पुरानी बात है it's I think साल हो गया शायद मेरे से भी ज़्यादा
तो द चैलेंज वी गेव देम वाज कि मेक ए बल्क प्रोडक्ट डिटेल्स पेज फॉर अ बल्क ऑर्डर वेबसाइट फॉर क्लाउंस. अब दैट्स अ वेरी very really interesting use case. But you can probably think of a few ideas. Let's say, what does the clown need? What does the clown need? Okay, if I was a clown, so why would he bulk order stuff? Maybe he's a very successful. Maybe he runs a circus. maybe he runs a circus. Maybe he runs an entire circus. He would be successful because he's you know bulk order. So, या तो वो सर्कस है या he has a really big clown house. Clown service. Yeah. Clown I remember service. Solving a similar kind of problem. Whiteboarding थी एक इसी तरह interview process में. उन्होंने मुझे कहा कि यार डिज़ाइन एन ऐप जो कि टाइम ट्रैवल अलाउ करती है. डिज़ाइन एन ऐप. या सो वी हैव क्रिएटेड एन ऐप जो कि टाइम ट्रैवल अलाउ करती है. यू कैन गो टू एनी प्लेस और टाइम इन फ्यूचर और पास्ट एंड व्हाट वुड यू मेक. सो बड़ा मज़ेदार उसमें वहाँ से कन्वर्सेशन बड़ी अच्छी निकली थी कि यार व्हाट इफ कोई पीछे जाता है और टाइमलाइन अल्टर कर देता है. कोई जाके पीछे जाके कत्ल कर रहा था, क्या करोगे? कोई हिटलर को मार रहा था, पीछे जाके अपने आप को कत्ल कर रहा था, फिर ये करो. हाँ, दैट इज अ वेरी अहमद थिंग टू से. वही कह सका था कि ओनली अहमद कैन थिंक दैट बात इज लाइक दिस. ठीक है, तो फिर हमने कहा कि नहीं यार इसको व्यू ओनली मोड में चलाएंगे. ठीक है, यू कैन ओनली सी द यू कुड ओनली सी स्टफ, यू कुड नॉट ऑल्टर और चेंज टाइमलाइन. सो हाइपोथेटिकली आई वुड सी माय सेल्फ डाइंग 5 मिनट्स फ्रॉम नाउ. यू वोंट ना, बिकॉज़ यू वोंट ट्रैवलिंग योरसेल्फ. नहीं, बट आई कुड व्यू इट ना. आई कुड व्यू माय फ्यूचर. आई डोंट नो व्हेयर आई वुड. या फिर हमने इस तरह के बीच में काइंड ऑफ ड्यूरिंग द एक्सरसाइज फीचर्स वाले, यार अच्छा कोई टेलर स्विफ्ट कॉन्सर्ट है उसको हम टिकट कर देंगे रैंडम प्लेसेस. मोनेटाइजेशन भी साथ-साथ मोनेटाइजेशन साथ डाले. You know, somebody says कि मैंने बीटल्स का कॉन्सर्ट जाके पीछे अटेंड करना है, तो वो यू नो उसकी एक प्रीमियम होगा. सही बात है. तो बड़े मजेदार है वो थी. वन ऑफ द इंटरेस्टिंग इंटरव्यू कन्वर्सेशन आई हैव एवर सी. दोस आर द सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम्स और द सॉर्ट ऑफ यूज केसेस दैट आई वुड वांट टू सी इन अ पोर्टफोलियो. इफ यू कैन शो मी दैट, या एंड इवन इफ यू डिड अ बैड जॉब, आई डोंट केयर, इफ यू कैन शो मी दैट, तो फिर सी नॉट ब्रो. यार लेकिन ये डिपेंड नहीं करता कि आप अपने करियर के किस उस पे हो, फेज में हो, क्योंकि फॉर अ अर्ली न्यू मतलब साल दो साल वाला डिज़ाइनर दिस इज़ ग्रेट. यू आर थिंकिंग आउटसाइड ऑफ द बॉक्स, कमिंग अप विद एन अनएक्सपेक्टेड एंड वेरी इंटरेस्टिंग सोल्यूशन टू अ प्रॉब्लम दैट आई डोंट थिंक विल एवर हैव. लेकिन चलो ठीक है, बट फॉर लाइक एन एक्सपीरियंस डिज़ाइनर, लाइक एज फार एज मैंने देखा है, वन यू अप्लाई फॉर कंपनीज एंड स्टाफ, उनको सब्सटैंशियल चीज़ चाहिए जो लाइव हो, जो फंक्शनिंग हो, ताकि वो देखें कि यार आपका प्रोसेस, आपका डिज़ाइन इम्प्लीमेंट हुआ. Almost probably उनका कॉन्सेप्ट का प्रूफ चाहिए कि अच्छा ये इसका यू नो इसका क्या आया, क्या बना इसके बाद, आपकी कन्वर्जन चेंज हुई नहीं हुई. या उसका बस ये है कि जस्ट डू अ गुड जॉब, डोंट सक. इट्स डिफिकल्ट नॉट टू मोहम्मद. तो सबसे मुश्किल काम तो यही है. सबसे मुश्किल काम ये है, यू नो, इट्स द लिटिल थिंग्स. या But yeah, I think this is where we'll end the talk show because abhi that was quick. Is the we were planning we might make it shorter, but you know mid conversation I was like, "Yaar, koi nahi, raita phaita." So, but anyway, thank you so much, Mozam. And inshallah, we would love to have you again sometime. Inshallah. Jazakallah khair. Jazakallah. All right.